पता नहीं दिखाई दे रहा है कि नहीं, लेकिन पेड़ देखो सफ़ेद सफ़ेद जैसे फूल हो रखे हैं। सफ़ेद फूलों वाला पेड़ ऐसे बना हुआ है। गिली गिली सी है ना बर्फ़। टेम्परेचर ज़्यादा डाउन नहीं है, -2-3 है। कितने शानदार लग रहे पेड़। सुबह तक झड़ जाएगी पर, और अभी थोड़ी कम हुई है लग रहा है। बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ गई आज तो, बहुत ज़्यादा। लो जी दोस्तों, सुबह हो गई अपनी। देखो कितने ज़बरदस्त खतरनाक, और सारी रात बर्फबारी चलती रही। और अभी के हाल देखो, ये देखो कर गए ना साफ, और साइडों पे पहाड़ियाँ बना गए। रास्ता तो बना दिया लोगों ने अपने, उसमें भी लगाए हुए हैं, क्या कहते, सड़क की भी कर गए यहाँ पे। भाई यहाँ मुझे लग रहा है सॉल्ट सूट नहीं डालते, ये ऐसी रहती है सारा साल। अब ये देखो कैसे लगे हुए। तो फंस रही थी स्नो में जगह जगह, बड़ी मुश्किल से लाया मैं। तो ये देखो कैसे उड़ रही है। यहाँ पे खुला मैदान है ना, ये एयरपोर्ट के बाहर। एयरपोर्ट की लाइटें देखो। और वो रहा चाय वाला। चाय वाले के तो लाइनें जा रही है भर भर के अंदर। अभी थोड़े ही है, बस भी चलनी शुरू हो जाती है, नेस एक्सप्रेस। ये है दोस्तों ढेर, देखो देख रहे हैं, ये सारी यहाँ से हटाई है कल रात मैंने। ये देखो ये दोनों तरफ बन गई ना पहाड़ियाँ, ये ऐसे ये पहाड़ियाँ बन जाती है। ये देखो ये ऐसे ही, इसको कह रहा था मैं, ये जो रखना साफ़ करके जाते हैं ना, ये रात को किया था इन्होंने साफ़, तो ये ऐसे यहाँ पे ढेर लग जाता है। हालांकि मैं करके गया हुआ था, उसके बावजूद भी इतनी सी ये वो बन गई, मुंडेर सी बन गई। तो ये मैंने अभी वो की, सही की, और फिर गाड़ी से भी सही हो गई। अभी कोई आया गया नहीं है गली में, तो इसलिए ये ऐसे ढेर बन जाते हैं। देखो ये बीच में से अभी इसको साफ़ करेंगे, ये जो साइड वॉक है, ये फुटपाथ, इसको भी साफ़ करेंगे तो ये बीच में फिर ये रास्ता बन जाता है। दुनिया चलती रहती है, ये लोग रुकते नहीं हैं, और ये कहते हैं भाई हमें रुकना नहीं है, क्योंकि यहाँ की ज़िंदगी तो इसी पे है ना, ज़बरदस्ती विनिपेग की। तो इसलिए रुक गए तो फिर थोड़ी बात बनेगी। अगर रुक गए तो चलते रहो। टेम्परेचर तो मुझे लग रहा 3-4 ही है, माइनस में, ज़्यादा नहीं है। ये देखो अभी इतने ही इसके ऊपर फिर जम गए। चलो ये अब बाद में करता हूँ यार, अभी तो चलते हैं, चाय पानी पीते हैं। वहाँ से देखो बादल भी हटने शुरू हो गए और स्नोइंग भी शुरू हो गई। देख लो भैया, आज का ऐसे ही लिखा हुआ है, थोड़ी थोड़ी मतलब स्नोइंग चलती रहेगी। दिखाई दे रहा, पता नहीं, थोड़ी थोड़ी गुच्छे गिर रहे हल्के हल्के। कार के शीशे पे नजर आ रहे होंगे गिरते हुए, बैकग्राउंड, काली बैकग्राउंड पे। और वहाँ देखो, वहाँ से बादल हट गए। तो ये आज का ऐसे ही दिखाया हुआ इन्होंने पूरा दिन। साढ़े 8 का टाइम है दोस्तों, सुबह का।
रात को लेट सोया तो सुबह लेट उठा क्योंकि छुट्टी है आज। लेकिन उठ के देखा तो ये देखो, कल थोड़ी सी कंडीशन ठीक थी सड़कों की। मैंने कहा यार छोटी गाड़ी लेके जाऊंगा, लेकिन लग रहा है फिर छोटी गाड़ी के साथ पंगे वाला काम ना हो जाए। और तेज होगी देखो, लगातार है, बीच में स्लो हो रही है और बीच में बहुत ज़्यादा तेज हो जा रही है। चलो जी दोस्तों, फिर निकलते हैं काम पे, स्नो वाले। और ये देखो इधर कितना ज़्यादा वाइट हो गया ये गोल्फ ग्राउंड। यहाँ पे लोग ना ऐसे बीच में आने देते हैं, तो इसलिए कई चतरे से जो होते हैं वो जानबूझ के राइट लेन में आके फिर बीच में घुसते हैं। पता भी चल जाता है भी वहाँ से दिखा वो है, काम चल रहा है। ओ एक्सीडेंट हो रखा है, एक्सीडेंट हो रखा है इसलिए। वो देखो गाड़ी कहाँ चढ़ी हुई है, टो वाला आया हुआ है। ये देखो ये वाली गाड़ी उस पे चढ़ गई ऊपर, कितना ऊंचा है वो, और उसके ऊपर चढ़ गई। देख लो गाड़ी, ये जो बीच वाली जो डिवाइडर है। तो यही तो है साइड इफ़ेक्ट स्नो के, जो मैं कहता रहता हूँ साइड इफ़ेक्ट्स। और ये खासकर जो नई जो स्नो पड़ती है ना शुरू में, ये उसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं ये। चलो भाई होगी रेड। तो जो मुड़ने वाली हैं वो इन्होंने बिल्कुल देखो, जो लाइटें हैं जहाँ लगी हुई वो उसकी बैकग्राउंड क्या है, ब्लैक है। और जो स्ट्रेट वाली है लाइट, उसकी बैकग्राउंड येलो है। ये भी एक नोट करने वाली चीज़ होती है। जो ब्लैक वाले हैं ये बने हुए लाइटों के लैंप पोस्ट टाइप के, वो अगर ब्लैक है तो मीन्स वो मुड़ने वाली लाइट के हैं। वो जनरली ये नहीं होते, जहाँ पे मुड़ने की लाइट उसी में होती है, सीधी वाली में। जहाँ पे अलग से होती है मुड़ने वाली लाइट, वहाँ पे ऐसे होते हैं। वही है, दूर से ही लगा रहे हैं ब्रेक लोग, तो वही तो समझदारी है। क्योंकि ब्रेक लगाते हुए ये नहीं पता तुम्हारी गाड़ी कितनी दूर जाके रुकनी है, और अगर रुकनी है और इस दौरान घूम गई तो भी पंगा है। इसलिए दूर से ही ब्रेक लगाओ, स्लो करो। अब मुझे लेफ़्ट लेन में आना, मैं कैसे आऊँगा लेफ़्ट लेन में, बहुत ज़्यादा रश आगे। ये जो है इधर से हो गया, चेंज कर दी इसने, तो उससे मेरे को मौका मिल गया। एक और मौका ले लेता हूँ, क्योंकि आगे बस जा रही है
बस जो है राइट लेन में ही रहती है जहाँ पे उसका स्टॉप होता है, तो उस पे उसके स्टॉप होने की संभावना रहती है। संभावना क्या रहती है, उसने रोकना है तो फिर जो रुकने के लिए बे अलग से बहुत कम स्टॉप्स पे होती है, नहीं तो वो लेन में ही, अपनी लेन में ही रुकती है। अब लेन में रुक रही है, उसके पीछे जो जाएंगे उनको भी रोकनी पड़ेगी जब तक उसने सवारी उतारनी है, चढ़ानी है, जब तक तुमको भी रुकना पड़ेगा उसके पीछे। अब यहाँ पे नहीं होएगी सवारी कोई इसकी, तो इसलिए सीधी जा रही है। और देखो यहाँ पे ढेर इतना बड़ा बन गया है, साफ़ करके गए हूँ। अभी दोस्तों मैं पहुँच तो गया हूँ, अब चलता हूँ फटाफट अंदर। लो ये दोस्तों हो गए फ्री, और बर्फ़ जैसे इन्होंने बताया था वैसे ही चल रही है, हल्की हल्की। देखो 20%। और ये देखो सुबह साफ़ की हुई थी लेकिन वाइट है बिल्कुल अभी। और अपनी कार का भी हाल ऐसे ही है। कल मेरी वो आईसाइट टेस्ट भी करवाना था, तो उसका टाइम लिया हुआ, मेरे को याद ही नहीं कितने बजे फ़ोन आ रहे थे, मैंने उठाया ही नहीं, उस टाइम काम पे था। तो ये लो, ये तो इजीली उड़ जाएगा। चलो बढ़िया है, उड़ जाएगा। तो अब बाकी जाके देखता हूँ, कार्ड पड़ा हुआ है उसका मेरे पास। कल तो यहीं फंस गई मेरी गाड़ी। अब तो साफ़ हो रखा है, वैसे सारी साफ़ हो रखी है। अब छोटी वाली गाड़ी जो है वो ही लेके आऊँगा कल। ये भी जा रहा है, ये पिद्दू सा कहाँ जा रहा है भाई? पिद्दू से दो जा रहे हैं, ये जा रहे होंगे प्राइवेट अपना कहीं काम करने। यहाँ तो काफ़ी सारे खड़े हैं ये सफाई वाले। जूम करके लगे हुए ऐसे घुमाते जैसे कितने सारे खड़े हैं, 6-7, और उधर पूरी रोड पे लगे हुए हैं। ये देखो, ये बड़ी बड़ी लाइट ऐसी लगा के। बहुत ज़्यादा घूम रहे हैं। ये तो नॉर्मल स्पीड से भी तेज चला रहे हैं भाई। कितना देखो उजाला उजाला लग रहा है ना यार। सारा सब जगह तो वाइट वाइट हो गया, निकल पड़े हैं। देख लो ये बर्फ़ वाले। अब ये पूरे शहर में ये करते रहेंगे रात भर ऐसे।